ਤੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਹਦੀਸੇ ਪਾ ਕੇ ਦੂਸਰੀ ਜਿਲਦ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਗਫਾਰੀ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਤੋਂ ਆਈ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਕਿ ਸੀਨੇ ਦਾ ਦਾਗ ਗਰ ਤੂੰ ਅਗਰ ਤੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਦਾਗ ਦਾਦਾ ਰਹਿ ਗਾਹੇ ਗਾਹੇ ਬਾਤ ਖਾਏ ਸਾਹਿਬ ਪਾ ਰਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਪੜੀਆਂ ਮਗਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰ ਚੱਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਰਹੀਏ। ਈਮਾਨ ਤਾਜ਼ਾ ਹੁੰਦਾ, ਚਿਰਾਗ ਚੇਲ ਪੈਂਦਾ, ਬਲਬ ਰੋਸ਼ਨ ਰਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਗਫਾਰੀ। ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਦੂੰਗਾ ਆਖਰ ਦੇ, ਮਗਰ ਹੁਣ ਜ਼ਿਕਰ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਕਿੰਨੇ ਗੁਮਨਾਮ ਆਦਮੀ ਵੀ ਨਾਮਵਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਨੂੰ ਕਿਸ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਵੀ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਬਨੂ ਗਫਾਰ ਕਬੀਲਾ ਅਰਬ ਦਾ ਬਦਤਰੀਨ ਕਬੀਲਾ ਸੀ। ਦੋ ਕਬੀਲਿਆਂ ਤੋਂ ਬੁਰਾ ਅਰਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬਨੂ ਅਸਲਮ ਔਰ ਬਨੂ ਗਫਾਰ ਡਾਕੂਆਂ ਦੇ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਗੁਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਪੱਤਾ ਦਿਓ ਵਰਨਾ ਲੁੱਟੇ ਜਾਂਦੇ। ਦੁਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਵੀ ਸੀ, ਕਈ ਗਫਾਰੀ ਲਿਖਦੇ, ਗਫਾਰੀ ਨੇ ਗਫਾਰ ਜਿਵੇਂ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹੀ ਦੀ ਨਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਫਾਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ, ਗਫਾਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਂ ਹੋਰ ਹੈ, ਇਹ ਬਨੂ ਗਫਾਰ ਹੈ। ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਗਫਾਰੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਡਾਕੂ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਲੁੱਟਦੇ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਲੋਕ ਨਾਂ ਤੋਂ ਕੰਮਦੇ ਸੀ ਵੀ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਜਾ ਰਹੀ ਜਾਣਾ ਉੱਥੇ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਜੀ। ਮਗਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿ ਜ਼ਮੀਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸੀ, ਦਿਲ ਮਰਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਕਾਫਲੇ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣਾ, ਕਈ ਔਰਤਾਂ ਬੇਵਾ ਚੀਖਣੀਆਂ ਕਿ ਬੱਚੇ ਰੋਣੇ, ਜਦ ਮੈਂ ਮਲਾਮਤ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਬੁਜ਼ਰੇ ਕੰਮ ਕੋਏ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਨੈਸ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਆ, ਮਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆ, ਆਪਣੇ ਮਾਮੂ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਅਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਵੀ ਮੱਕੇ ਚੱਲਾ ਦਾ ਇੱਕ ਨਬੀ ਆ। 3 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਅਤੇ ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਦੀਨ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਦਾ ਐਡਾ ਕੋਈ ਇਲਮ ਨਹੀਂ। ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏ, ਇਸਲਾਮ ਕਿੱਦਾਂ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ, ਅੱਜ ਵੇਖੋ ਨਾ ਪੱਕੀ ਗਾਈ ਅਸੀਂ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਨਹੀਂ, ਬੀਨ ਮੁਫਤ ਮਿਲਿਆ, ਕਦਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿੱਦਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਚਰਚਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੈਸ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਮੱਕੇ ਜਾ, ਤੂੰ ਸ਼ਾਇਰ ਆ, ਬੜਾ ਕਾਬਿਲ ਆਦਮੀ, ਖਬਰ ਚੱਲਿਆ ਵੀ ਉਹ ਆਦਮੀ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ। ਉਹ ਆਏ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇਕ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਦਾ, ਬੁਰਾਈ ਤੋਂ ਰੋਕਦਾ ਅਤੇ ਕਲਾਮ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਸ਼ਾਇਰ ਆ, ਸ਼ਾਇਰ ਆ, ਕਾਹਨ ਆ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬੰਦਾ, ਨਾ ਕਾਹਨ ਵਰਗੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ, ਨਾ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਦੇ ਕਲਾਮ ਵਰਗਾ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਕਲਾਮ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਸਕਿਆ ਯਾਰ ਤੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਲਿਆ, ਮੇਰੀ ਤਸੱਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਮੈਂ ਆਪ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ। ਇਹਨਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮਸ਼ਕ ਲਈ, ਖਜੂਰਾਂ ਕੁਝ ਲਈਆਂ, ਮੱਕਾ ਸ਼ਰੀਫ ਆ ਗਿਆ। ਮੱਕੇ ਸ਼ਰੀਫ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਸੀ, ਉਸ ਉਹਨੈਸ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਭਰਾ ਨੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਪੁੱਛੀ, ਮੱਕਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੱਥਿਆਂ ਦੇ ਵੱਟ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਔਰ ਉਹ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਜਾਣਦੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਹਾਲ ਬਹੁਤ ਮੰਦਾ ਕਰਦੇ। ਤਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਜਿਸੇ ਮੱਕੇ 'ਚ ਆਇਆ ਅਤੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਮਸਜਿਦ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਵੀ ਕੋਈ ਭਲਾ ਮਾਨਸ ਮਨਾਉਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਹੋਣ ਦਾ ਦਾਅਵੇਦਾਰ ਉਹ ਕਿੱਥੇ? ਉਹਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਆਹ ਸਾਬੀ ਅਰਬੇ ਦੀਨ ਇੱਕ ਆ ਗਿਆ ਜੇ ਕਾਫਰ ਇਹ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਦੇ ਦੀਨ 'ਤੇ ਫਿਰਿਆ, ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ, ਇਤਨੇ ਪੱਥਰ ਔਰ ਇਤਨੀ ਹੱਡੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰੀਆਂ। ਮੈਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੂਨ ਦਾ ਲਿਖਦਿਆ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜਾਨਵਰ, ਹਿਲਦਾ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਟਿੱਕਿਆ। ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਗਸ਼ੀ ਦੂਰ ਹੋਈ, ਉੱਠਿਆ ਜਾ ਕੇ ਦਮ ਦਮ ਆਪਣਾ ਆਪ ਧੋਤਾ ਅਤੇ ਮਸਜਿਦ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਮਹੀਨਾ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਵੀ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ, ਜ਼ਮਜ਼ਮ 'ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ। ਮਗਰ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਦੀ ਬਰਕਤ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਮਾਲੂਮ ਹੋਈ, ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ, ਨਾ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ 'ਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਆਈ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਭੁੱਖ ਦਾ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਬਲਕਿ ਮੇਰੇ ਪੇਟ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਿਕਨਾਂ ਸੀ ਇਹ ਸਗੋਂ ਆਇਆ ਨਾ ਵਲ ਪੈਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਵੱਟ ਮੋਟਾ ਤਾਜ਼ਾ ਹੋ। ਮਹੀਨਾ ਗੁਜ਼ਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਯਾਰ ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਮਦਦ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮਸਜਿਦ ਬੈਠਾ, ਤੇਰਾ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਹੋ ਜਾ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰੇ, ਅਸਲ ਮਸਲਾ ਹੋਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਉਹ ਦਾਅਵੇਦਾਰ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮੰਦਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ, ਤੂੰ ਜੇ ਕੋਈ ਨੇਕੀ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇ। ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰ, ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਜਾ, ਮੇਰਾ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂਦਾ, ਟਿਕਾਣੇ ਤੂੰ ਪਾਉਣੀ, ਨਬੀ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਊਗਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਸਲਾਮ, ਮੈਂ ਜੇ ਵੇਖੂੰਗਾ ਨਾ ਵੀ ਕੋਈ ਵੇਖਦਾ ਮੈਨੂੰ ਅਤੇ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਤਾੜਦਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਬਹਾਨਾ ਬਣਾ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਪਿਸ਼ਾਬ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਜੁੱਤੀ ਠੀਕ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਰੁਕ ਜਾਊਂਗਾ ਤੂੰ ਤੁਰਿਆ ਹੀ ਜਾ। ਹਾਲਾਤ ਕੀ ਸੀ ਮੱਕੇ ਦੇ? ਅੱਜ ਉਹ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਆ, ਦੀਨ ਲਈ ਇੰਨਾ 30 ਲੱਖ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੰਦਾ ਸਮੋ ਮਦਦ 'ਤੇ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਦੀ ਰੌਣਕ ਦਿਨ ਪਰ ਦਿਨ ਬਾਲਾ ਕਰੇ।
बिल्कुल हजरत उमर जी ने फरमाते जी पढ़ना चाहिए अल्लाह दे बैता घा दा तशरीफा मा ताजीमा मा तकरीमा बिना ऐ अल्लाह अपने हाजी शान दुबाला कर और जेडे हज उमरे करते उन्होंने जी इज्जत बढ़ा और रौनक बढ़नी चाहिए इस्लाम का समझो सर चश्मा मगर चल पाया लै गए तीन दिन तेजे बाद हजरत अली ने होंगी रही लै जाते रहे अपने घर नबी अलैहिस्सलाम नूं नहीं मिला ना मैं ही कोई गल दसी भी क्यों आया ना खाना खाना आ जाना तीसरे दिन उन्हें आख्या तू दिल की गल दस मैं आख्या रात की गल आ जे टकरा ने ठीक है उन्हें आख्या आ जा नबी अलैहिस्सलाम को लै गए हजूर अलैहिस्सलाम को इस्लाम की गल्लां सुनिया उस वे कलमा पढ़िया हूँ डाकू रहे उन्हें आख्या अल्लाह दे रसूल मैं हूं आपने कहा कि अपने इलाके नूं मुड़ जा किसी नूं अपने इस्लाम का दसी ना उत्थे जाके अपने कबीले च रह जदों तू सुनेगा ना बेला ने मैनू गलबा देता हुकूमत इस्लामी बन गई है उदों तू फिर मेरे को मदीना शरीफ आ जाई अजे गल ना करी सारा बहुत ना नहीं इस्लाम लिया हजर मंदा हों रसूला को सुन लिया बिजार ना करी मगर उल्टो दे किया इस तो जो नबी का हुक्म नहीं मनिया हुक्म मनन के भी कई तरीके एक क्या भी खुद हजूर से नहीं चाहते दीन छुपया रहा सिर्फ हालात की मजबूरी उन्हें आख्या हालात की मजबूरी यार सूरा रहन दो मेरे जैसा डाकू और इस्लाम लिया के जहर ना करे सवेरे ही मक्के की मस्जिद पड़ी थी जा इन्होंने आख्या अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु उठ पे मारिया बड़ा उन्हें जिन्हों रसूला के चाचे हजरत अब्बास आ गए उन्हें आख्या की तेरा किस्सा इन्हें आख्या मैं बनू गिफार चो कबीले चो इस गल ही मैं इस्लाम कबूल कर लिया उन्हें फिर लोगों को आख्या भी तुम अपनी तजारत की खैर मंगते जी थोड़े काफले इन्होंने इलाके जो गुजरते हैं इन्हें नुकसान पहुँचा दिया तो कौन लंघन दूगा जान दो अगर कलमा पढ़ लिया तो तुम इस गल इन्हों की जान छुड़ाई मगर नशा नहीं उतरिया इन्होंने अगले दिन फिर वही ऐलान किया फिर मार खाधी फिर हजरत अब्बास ने छुड़ाया मुड़ के फिर अपने मदीने शरीफ मक्के चला मक्के चला गया फिर हजूर पाक को अपने कबीले के लोग मदीने ही मिले मुड़ के नहीं फिर आया हजरत अबू दर गिफारी ना सारी दुनिया जानती ना असली जुंदब है मगर चूंकि बच्चा दर सी ओदे नाम तो अबू दर दर दास बाल तो हजरत अबू दर गिफारी जिसे गए भरा दसिया वह भी पढ़िया लिखा उन्हें भी कलमा पढ़िया मां जाके आख्या तिने मुसलमान होए कबीले जाके गल की अद्धा मुसलमान हो गया बनो गिफार कबीला अद्धा उदों होया फिर जो हजूर अलैहिस्सलाम जी ने कह तो बड़ी बरकत हुई तो हजरत अबू दर गिफारी जो बड़े मरतबे से आदमी हदीसे पाक जो शान किसी की नहीं बयान की हजरत अमर इब्न अल-आस रज़ी ने फरमाते आपने फरमाया इस नीले आसमान ने अपनी छत तले और इस जमीन ने अपनी कंड ते असदा कला हजा जरा ना ज्यादा सच्ची जुबान वाला अबू दर तो ज्यादा नहीं जमया जो दुनिया बनी है इदा का हक कहने वाला कोई नहीं पैदा है और इन्हें कोई परवाह नहीं की जदों मुसलमानों की हुकूमत कुछ बिगाड़ हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने आ गया कब्बार बिल हक यह पहला जरा हक का ऐलान कर रहा वो नतीजे जो होया भुगत्या मदीना छड़ना पै गया जंगल च रहना पाया और 32 हिजरी फिर इस तरह मौत आई भी कला सी और बीबी कोल बैठी सी तो रोन लग पी आपने पूछा क्यों उन्हें आख्या हूं इस बयाबान के अंदर ना कफन है तेन दे ना मैं और मेरी ताकत है तेन दफन करा इन्हें आख्या तू फिक्र ना कर जिते मैं ईमान लिया ना वह झूठ बोलता सी ना मैं तेन झूठ दसन लगा असी बैठे सी बहुत सारे बंदे उस वे अल्लाह दे रसूल ने सलाम फरमाया सी वे तुहाडे चों एक बंदा तनहा जिंदगी गुजारूगा तनहा मरूगा और उहदी मौत दे वक्त उहनूं दफन कर रही मुसलमानां दी एक जमात पहुंच जाऊगी इस तों बंदे पहुंच जाणे आ उहदा कि इस दे नाल जदों ना हज जां ना उमरा क्या नहीं तू सड़क ते जा के खड़ी होदा बंदे आउंदे अल्लाह दा नाक रब्तो बड़ा कुदरत ना दसणा इह झूठ बोलिया ना मैं तैनूं गलता जा के खड़ियां वेख्या ऊंटा च इन्नी तेज रफ्तार ना लोग आ रहे उन्होंने आके औरत के कोल मारा खिंचिया पूछा भैन के मैं इन्हें आख्या अल्लाह के रसूल का एक साथी बहुत हो रहा मेरी को मदद करो दे दफन हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद कूफ़ों चले रब ने अपने नबी की गल सच्चा किया जदों उन्होंने सुनिया छाला मारियां जाके चिमट गए उन्हें आख्या अबू दर उस फिर जनाजा भी हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद पढ़ाया 10 दिन बाद जाके फिर आपकी फौत हो गए दफन के वक्त हजरत अबू दर ने आख्या तुम जिन्हें जी तुम्हें मैं ये खुदा का वास्ता देना अगर कोई आदमी अपने महल्ले का चौधरी है हरीफ आंदे जिम्मे मैंबर बने हैं नादम या किसी इलाके च हाकम है कोई भी हुकूमत का अहदा है ना हालांकि जमाना कोई मुआविया रजीद का नहीं सी
उन्हें आख्या मैं उन्हूं कसम देना मेरे कफन चो कपड़ा ना पावे, मेरी आ एक चादर है ते होर जे किसे को कपड़ा ना अपना कर दा। एक अंसारी बोलिया आ दो चादर मेरी मां ने बुनिया, मैं किसे ओहदे ते नहीं, क्या तेरा एहसान है भाई, एक मेरी चादर है दो कोलों पा दिओ। दफन करके हजरत अब्दुल्ला बिन मसूर रवाना हो गया, इन्हों भी नाल बेटी बी नू लै के जाके हजरत उस्मान रज़ी आख्या जे ना तेरा गिरा शिकायत दियो यार दुनिया तो चला, इन्हों संभालो को खर्चा दियो। तो अबू दर दुनिया तो फौत हो गया। तो अबू दर रज़ी अल्लाह तआला ने रसूल करीम अलैहिस्सलाम की हदीस सुनाई, वो हदीस पाक सामने आई, फिर इस पासे ध्यान चला गया अबू दर कौन सी, किदां मुसलमान होया, दीन लई किवें दुख उठाए। तो रसूल करीम अलैहिस्सलाम की उन हदीस पाक सुनो, ये समझो इतने 3639 नंबर से सही वन अबी दर रज़ी अल्लाह अन्हु काढ़ा उसानी खलीली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिख्साल मिन अलखैर। अबू दर फरमाउंदे मेरे खलील ने बजाय जब नबी अलैहिस्सलाम किया या रसूल ने दस्या नहीं, फरमाया मेरा यार जड़ा थी ना खलील, अरबी जबान से हबीब वगैरह अगई मौली क्या जी मूसा अलैहिस्सलाम जड़े ना वो कलीमुल्ला सी इब्राहिम खलीला रसूल्ला हबीबुल्ला बेलम लोग हबीबुल्ला बहुत अदना दर्जा। हर आदमी अच्छा जड़ा अल्लाह का हबीब हों दोस्त हों खलील नहीं हों, खलील अल्लाह ने सारे कुरान चिकनू किया, और जे रसूल्ला की हदीस ना आ जाती कम खराब ही खराब। इब्राहिम अलैहिस्सलाम रब ने किया वत्तखज़ अल्लाह इब्राहिम खलीला, इब्राहिम नु रब ने खलील बनाया और किसे नु नहीं, ओ गूढ़ा यार थी रब का जिन्हें रब ने जो किया सब को लुटा दिया, जान थी वो आग च पै गया, बेटा थी छुरी रख दी, बीवी की इज्जत खतरा पैदा, सब बर्दाश्त किया रब के रस्ते किसी शह ने लुका नहीं रखा। कुरान पाक च रब ने जी सर्टिफिकेट सन दिता इस काला लहू रबू असलम काला असलम तो रब लाल उन्होंने जदों रब आंदा रहा हुक्म मन उन्हें आख्या मालिक के कायनात हुक्म सिर मथे वाइज़िबतला इब्राहिम रब्बू बिकलिमातिन फतमहुन बड़िया गल्ला च रब ने उन्होंने अजमाया पूरा उतर वा इब्राहिम अल्लज़ी वफ़ा। ए कुरान पढ़ो इब्राहिम जिसने अपने वादे निभा दिए, इस तो खरीद में यह हदीसे पा गया कि अल्लाह ने तुहाडे रसूल नूं भी अपना खरीद बनाया, दो खरीद है दुनिया सारे। अरे इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह वरना हबीब लई फिर दो अहम को तुहानू पता भी है खलील की हुंदा, दिल नूं जदों चीर दे कसाई ऐसा ऑपरेशन कर दे जानवर दा विच पोल निकल आउंदा अंदर खला हुंदा, इस तो जिहदी मुहब्बत सारे दिल ते कब्जा करके उस पोल च ही भर जावे ना वह गूढ़ा यार रखाउंदा खलील रखाउंदा। मुहब्बत आम है अल्लाह हर एक नाल करदा, सारे इत्थे बंदिआं नाल मुहब्बत करदे। तो हज़रत अबू दर फरमाउंदे ओ सानी खलीली मेरे खलील ने मेरे यार ने यार मैनू हदायत की बेखसाल मिन खैर कुछ नेक गल्लां दस गया आबू दर पले बनियां इत्थे रहना औसानी इला अल्लाह अंदरा इला मन वा फौकी वन अंदरा इला मन वा दून यही गुर की गल है जे पले बने एक ही नुस्खा बना। मैनू रसूले करीम अलैहिस्सलाम ताकीद की थी अपने तो उतले वलू नहीं हो वेखना अपने तो थले वलू वेखना, यह दुनिया जिन्नी है ना फलाने टेंशन है परेशानियां की है बड़ा पर सब कुछ हैगा वेख दे भी वो मैं कार से हूँ जहाज पे आ रहा दुख हो जा जरा मिलया ना वो भुल गया पे लोग पैदल जान दे तू कार दे नहीं जो है वो गुम शिकायत शुरू हो अल्लाह ने आ नहीं दिता आ नहीं दिता जरा काम करे कि दुनिया च अपने तो थले आलू वेखे कि मेरे को तो मकान भी है फुटपाथा रो सकते मैं अच्छा बड़ा लिबास है चीछड़े इन्होंने लीर पाई हुई तो बिल्कुल शुक्र गुजार रहा कनात रही वरना साधी रहमत की गल बोस्तान लिखते रोते मैनू एक बुढ़ा सौदागर मिलया उम्र गुजर गई सी मुल्कों की सैर की उन्होंने मैनू कह लगा साधी एक मेरी ख्वाहिश है दुआ करो पूरी हो जाए फिर मौत आ गई ख्वाहिश दसनी शुरू की मशरक तो शुरू होया मगर तक कोई मुल्क नहीं उन्हें छड़िया सारा कुछ आ रहा कि वेख चुका ए फिर लवाना फिर मैं फिर उन्होंने शेर सुनाया आ शनि दस्ती के वक्त हाजरे दर ब्या बाने बे उस्ताद दसो बे ताजर साहब तुसी सुनया बे जड़ा इलाका गौरदा ना जिथे महमूद गजनवी गौरी होया उत्थे सौदागर अपने घोड़े तो टिक गया हां शनि दस्ती के वक्त ताजरे दर ब्या बाने बे उस्ताद दसो गुफ्त चश्मे तंगे दुनियादार रा या कनात पुर खुना दिया खाक उसे उन्हें आख्या से देखे भाई इस लालची इंसान की अखनू या मिट्टी की कबर की भरती है
यहाँ अल्लाह सबर दे दे तनाज कर ले मैं जो मिलया मेरे लिए ही बड़ा गुजारा मरन तक ही नहीं मुकना केड़े चंचल पे किस नूं छोड़ केड़े गम रुझो वाट लम्मी दूर आई मूँह कला करन ते लगा छड़ इत्थे ही जांदा पछताउंदा जांदा फिर साम दूजे लेंगे इस तों अल्लाह दे रसूल अल्लाह सलाम फरमाया तेरा ओ ही है जिहड़ा तू खा लिया पी लिया पहन लिया अल्लाह वास्ते देता तेरा छड़ मरिया अगलियां दा जो मर्जी उहदा तैनूं की सेख होना फरमाया पहली गल ते मेरे हबीब ने मेरे खलील ने कही वे मैं अपने तो उतलियां वल नूं ना वेखा अपने तो थल्ले वल नूं वेखदा रहा इहदे नाल शुक्रगुजारी पैदा होंदी है इंसान रब का शुक्रगुजार बनता है अल्लाह नाल प्यार पाउंदा वाओ साणी बेहुबिल मसाकीन वे मिनम और एक ताकीद की अमीरां नाल और कारखानियां दे मालकां नाल यारी नहीं लाउणी मिसकीनां नाल मुहब्बत करी और उन्हां दे कोल बवी तो उन्हां नूं कोल बिठाई इस तों ही पिछले दिनों जो बच्चे ने पूछा थी ना हजूर अल्लाह सलाम ने वेख्या अल्लाह तारा मैं क्या खाब की गल वो फिर अल्लाह तारा ने जिहड़ियां गल्लां दसियां क्या दुआ रसूल करीम करा कर बड़ी दुआ वो विच ही फरमाया असल हुब्बल मसाकीन मिसकीना ना मुहब्बत कर उन्हों को बह तेरे च भी लालच कटूगा कुछ तेन पता लगेगा कि इन्होंने बेचारे से की गुजर इन्हें खैर खाई कर तो वो शराब मक्का मजमा चारण से याद आ जाती कर मुहम्मद मखदूम बुखारी बहुत हो गया कि जमाना 1962 की गल है मैं हूँ 2010 उस 26 साल की उम्र मैं पहले हज से गया वो बुखारा तो हिजरत करके आया से रूसी कब्जे तो बाद छड आए बंबई आ गया फिर उत्थे जावत सऊदीया भी उन्होंने रुकने हासिल हो गई नेशनलिटी दर्श दें दे शर्म करी एक मसले से मेरा उन्होंने फिर टकरा हो गया मसला यह सी लोगों ने पूछा भी जरा हजे तमत्तो करे उन्होंने दो सहियां करनिया जरूरी है एक ही काफ़ी क्योंकि किरान वाला या फराजा एक ही सही करता जी उम्रे ना करे अरफातों लौट के या मुजल से फिर नहीं सही करता एक तमत्तो वाला जिन्हें उमरा करके आराम खोलता और नवे सिरे तो हजता आराम का इदा कि इमाम इब्ने तैमिया कुछ लोग कह गए मैं एक कॉल भी इको काफ़ी हालांकि गल गलत है वो मसला पूछते जी उस लोग बाद सवाल करते होंगे दरअसल बाद किसी ने पूछा कह गया एक ही सही काम नहीं बिल्कुल शायद गलत है उमरा वह पिछे मुक गया आराम ही नवा ये जी सही है रहता जानिए कितने नाल ही मकान से बुखारी जी कट मैं क्या वेखो हजरत ऐसा कर फरमाते हैं कि जिन्होंने आराम खोलते थी नवे सिरे तो आराम बदे उन्हें वापस आके फिर जरा ना एक छपा मरवा का जवाब किया मेरे बारे उन्होंने फिर आख्या यार ये होंगे मैं मसला ही रहा 26 साल तो उन्होंने फिर किताब उसे मैंने दी इतने किताबा चोनी लाइब्रेरी चूंकि सैट नहीं कोई पता नहीं लगता जिदा ना सी इख्तियार औला फी शरह हदीस इख्तिसाम अल मलाइका क्योंकि अल्लाह ताला ने उस खाब पूछा भी ये जी फरिश्तों की कौंसल बैठी है ये किस बारे झगड़ रहा है जिस तरह दुनिया च निजाम है एक पार्लीमेंट है सैनेट इस तरह अल्लाह तला निजाम सिदरतुल मुमताज दफ्तर है अपने पर वो त्याल मलाइका जी सुप्रीम कौंसल है फरिश्तों की जो चरार है महकमे उन्होंने ऑफिस है बाकी फरिश्ते उन्होंने थले है जो हुक्म आ उस जमाने अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने अगर होंगे टेलीफोन से भी मिसाल देंदे फरमाया इस तरह ही जैसे जंजीर मारता ना कुछ पत्थर से एदा टिक टिक होंगी और जिस फरिश्ते के मुतलका होंगे वो कन्न लाँगा और बाकिया के पार इस तरह काम अल्लाह तला के रोब तो सारा दफ्तर काम का और बाद चो पुछते हैं कि हुक्म है तो फिर अल्लाह खैर ही है अजय दुनिया की तबाही का हुक्म ही थले वालों फिर भेजता वो उदों थले समान हद तक बदलों के जोड़े फरिश्ते उन्होंने भी हुक्म पहुँच जाता उतों यह जिन्नात सुन लेंगे ये चोरी घात लगाते हैं उतों कोई गलत पले कभी पही जाती है चोर होकर लै आए और लोगों को दस देंगे जी कोई सच्ची भी निकल आती ज्यादा झूठ खोल एक कहानत है कि जिन्नात ही कुछ सुराग लगा रही है तो फरिश्ते झगड़ रहे अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने पूछा भी कहदे बारे बहस इन्हों की जा रही है आपने हमारा कोई पता नहीं अल्लाह तारा ने फिर दस्ते शक्त रखा नतीजा निकलिया आपने हमारा पता लग गया मैंने फिर पूछा मैं क्या दराजात और कपारात बहस कर रहे किहड़े अमल है जिन्हां नाल दर्जे बुलंद होंगे आदमी की डिग्रियां जड़ियाँ आरा होंदियां किहड़े ओह काम है जिहड़े ओह करदा रहे तो गुनाह नाल उहनां झड़दे रहिंदे छोटे मोटे जिहड़े होंदे रहिंदे माफ होंदे दराजात ओह फिर बयान भी की मुड़ के फिर अल्लाह ताला ने ओह दुआ सिखाई बिल्कुल ओह नोट करनी चाहिए अल्लाह मैंने असल का हुब्बल खैरात सारा फिर उहदे जिही मसाकीन की मुहब्बत दा असल का फेल खैरात व दरकल मुनकरात हुब्बल मसाकीन उहदी शरह ओह इख्तियार लाला वो फिर तोहफे तौर मैंने दीजिए वो एक दुआए भी नोट करनी चाहिए ये मसाकीन के सिलसिले च इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह ने कही सिरे की गल दुनिया हर आदमी कुछ ना कुछ जरूरत पर रोंद अल्लाह मक माँ सुनता वजी इन सुजूद लगा रखी ए अल्लाह जिस तरह तू मेरे इस मत्थे पेशानी
किसी गैर के सामने सजदे तो बचाया हो, मैं तेरे तो उसका सजदा नहीं किया। तो सुन वजी अम मसलत गैरक, मेरी इलाज रख और मेरी आबरू बरकरार रख, मैनु सारी उम्र किसी के सामने मंगलड़ी भी ना कहना पा। अगर मेरे चेहरे को सही गैर अल्लाह के सामने सही है तो रोकया ना, तो मेरे इस मुँह को बचा, तो मैं अपने जैसे इंसान अगर हाथ फैला दें यार मेरी ये मुश्किल है। ये भी बड़ी दुआ सुन बधी अम मसलत गैरक, मेरी इस आबरू को बचा के मैं अगर अपने तो तेरे सुवा किसी को मंगा भी ना, ये उस इख्तियार लौरा जो मैनू याद है। तो फरमाते हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु दूजी हिदायत फरमाई, मिस्कीना ना मुहब्बत कर और ना प्यार कर। हज़रत इमाम हुसैन अलैहि सलाम दा आउंदा जा रहा है, कुछ मिस्कीन और कोड़ी बेचारे बैठे खाना खा रहे कोड़ी, उन्हें आख्या परवंदे रसूल सारे ना खाना, आप उतर आए उन्होंने बह के खाना खाया, तो मुड़ के दावत दी हूँ मेरे घर आना, जब सारे मेरे लोगों ने आखना यहोजा लोगों ने तो प्यार करे। फरमाया अल्लाह की मखलूक ने कहड़ी गलों सर चो कट रहा, अल्लाह ने इन्होंने इम्तिहान पा दिता, सानू तंदुरुस्ती दी, सानू शुक्र गुजार होना चाहिए कि नफरत करनी चाहिए। वाहो सानी नासिला रहनी वह अदबरत। तीसरी गल अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम फरमाई, बे रिश्तेदारा ना मेल मिलाप ना खत्म करी, भावे वह तिरना बद सलूकी कर, बाप भरा चाचे चाहे ना भी तिरना चंगे रहना, तू जुड़ के रही। और दूसरी हदीसा अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम इतना फरमाया कि अल्लाह तआला ने इतना जिम्मेदारी ली है सिला रहमी नाल, रेम जो पैदा किया रिश्तेदारी ने अल्लाह ने आख्या तेरा मेरा ऐद है भी जरा तेनू जोड़ूगा उन्होंने मैं अपने ना जोड़ूंगा, जरा तेनू कट दूंगा उन्होंने थका भतीजा भुखा मन रहा तू खबर नहीं लगा, भरा दुखी है तू अपने ऐश कर रहा है सिला रेमी छट के कते रेम करेंगा तू उन्हू कट देगा मैं तेन अपने ना कट दूंगा। इस तो फरमाया भी हदायत फरमाई कि रेम रिश्तेदार जड़े हो अगर नहीं अच्छा सलूक कर दे तू उन्होंने अच्छा बर्ताव करे। अरे दे बारे हदीसा जेना हजूर ने फरमाया कि अगर कोई आंदा ना उसकी उम्र लंबी हो जाए और उसके रिज़्क़ अल्लाह बरकत दे तो नुस्खा यही है वे उस सिला रहमी करे, इंशाअल्लाह अगर 60 साल ही अल्लाह 80-100 कर दूंगा और उसके माल से बरकत दे वो वखरा मौका इंशाअल्लाह भी सिला रहमी के बयान होने। वाओ सानी अल्लाह का वफिल्ला अलामत लाइन, अरे भी हिदायत मैंने फरमाई कि अल्लाह तआला दे दीन ते अमल करना होया किसे मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं, सारा जहान तेन बुरा बुरा आखे ना लिहाज नहीं करना भी दुनिया की बकवास कर दी। अल्लाह तो डरना ही खलके खुदा तो नहीं डरना है आसान गल कहू औखी बड़ी क्या ठीक है लगे रहो इस काम से, मैं जो हक समझना दलील ना कायल करो मसला च लियाओ, अगर मसला नहीं ना दे मलामत और बुरे पले कहना कोई नहीं बनना, जे तेरे दरवाजे डिगिया बुरा बुरा जग बोले रख संभाल बंदे शाह सिदकों कदों ना डोले, दुआ मंगता रहे मेरे पैर मजबूत दुनिया की है इन्हें की बिगाड़ना की देना, जे बिगड़ना तो उतो बिगड़ना जे संवरना तो रब ने संवरना। फरमाया भी हजूर ने हदायत फरमाई मैं किसे बुरा कहने वाले से बुरा कहने वाले की परवाह नहीं कर, अगर बात हक है उत्ते रहो वाहो सानी अनाकूल हका वहन कहना मुर्रा ऐ आखिर उम्र फिर पुख्त्या। फरमाया भी हदायत कर हक कमी भावे कौड़ा आवे भावे किन्ना तलख हो कौड़ा हक कहना ना रुकी हक कहीं दे। और इम्तिहान भी होए एक वाक्य ही सुना देने कि हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु चले गए शाम उत्थे कोठियां बन रही थी अल खजरा बंगले, इस अल्लाह के बंदे ने हजूर का जमाना वेख्या दरवेशी का जमाना इस आख्या कोलों बनाते जे तो अयाशी है और बैतुल माल चो तो बदजानती शिकायत करती हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु इत्थे बुला लिया फिर शहरों बाहर जाना पै गया। तो एक बारी इम्तिहान ली कि अबू ज़र अपने दावे सच्चा ते माल नहीं जमा कर रहे, पूरी बोरी एक रुपया की जी जिन्हें अपने खादम जरिए हजरत मुआविया ने भेजती अबू ज़र ने दे गया रख ली, सवेर हुई तो भेज दिता भी वह मुकाबला लग गया तेनों तो नहीं सी देनी तो होर किनू देनी, यो ही पूछ वेखना सी रात इनको पैसे रह फिर आखेंगे तू लोगों को आना दे देना चाहिए तू भी तो रात रखे। जदों ने आके खादम ने कहा कि उस मुकाबला लग गया अमीर का पैसे जो किसी होर दे रहे, आपने फरमाया भी पैसे तो गरीबों तक चले गए हूँ अगर अमीर चौदह मोहलत दे मैं मेहनत करके कमा के वापस कर जाके दसा तो फिर बहुत पैसा सारे कह लगे नहीं जो अबू ज़र कहता उससे अमल भी कर। इस तो फरमाया हजूर कह गया मैं कि हक कमी भावे कौड़ा ही होवे वाह सानी उखचरा मिला हौला वाला को अला बिल आखिरी है जिसे पाग रख ये भी हदायत फरमाई ये कलमा बहुत पढ़ता रही ला हौला वाला को अला बिल्ला फैनला कन मैन खनूदल जन्ना ये जन्नत के खजाने जो खजाना बहुत वड्डी शाय और ये छोटा जहा नहीं जो दर्द मैं पढ़ लेंदा ना बंदा मैं ना कोई किसी को हिला सकता ना कोई किसी को दे सकता ये सारा कुछ अल्लाह का ही है।
अल्लाह ताला कुछ देना चाहे तो हो जाता, अगर वो रोक लवे ला माने वाले माँ कहता है लगी तुहाडे सामने तो हर फर्ज नमाज तो बाद सलाम फेर के आंदे सी अल्लाहुम्मा ला माने वाले मात, ए मेरे अल्लाह जिहड़ी शायद तू देवे कोई जम्या नहीं रोक लवे। कहिंदे औरात बंद कर सी बला किन्ने बंद करनी, बंद होई तो तू होई, उहनू मना ला राजी कर ला, बंदे बुंदे कुछ नहीं कर सकते, अल्लाहुम्मा ला माने वाले मात है जो तू देवे रोक नहीं सकदा कोई, वरा मौत वाले मां मरात और जिहड़ी तू बंद कर लवे वो देने वाला कोई नहीं, वरा यन फजल जद मैन कर जद ए समझो उंज भी मिल जाना नहीं जे फोटो स्टेट करा ए जड़िया नमाज तो बाद आप दिया मसनून दुआवां होना जे वरा यन फजल जद मैन कर कोई किन्ने मरतबे वाला होवे कोई किन्ने खजानिया का मालिक होवे कोई किडे आला खानदान ए सारे तरह जद खानदान आली होवे मरतबा उच्चा होवे दौलत बहुत होवे इन्हां चो कोई शायद भी तेरे मुकाबले चनू फायदा नहीं दे सकी, तेरे ना बिगाड़ लई कोई नहीं बना सकता, ना आला खानदान बचा सकता। नूह अलैहि सलाम दे बेटे तो कौन ज्यादा करीबी होना, पुत्र सी पैगंबर दा गर्क हो गया और अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम नूं उस वे हमदर्दी भी आई, बेटा है कुरान पाक सूरा हूद खोलिए कैसा मंजर है कि पैगंबर वेख रहा है लहरा आ रही बेटा खड़ा है, आपने उन्होंने बेटा साडे नाल सवार हो जा ना ये काफर दे नाल रल जाणगा पहाड़ बचा लूंगा, आपने मैं लाश मिल जावा मैं अमर अल्लाह मर रहा अज पुत्र किस पहाड़ ने बचाना अज रब का रहम ही बचा सकता, तो अल्लाह पाक फिर दसदा वहाला मैन अहमल मौज पकाना मेरे मुगरकीन लब फाई बाप की अखा तो ओलो हो गया डुब गया, पैगंबर का हौसला नहीं रहा, दुआ की अल्लाह मेरा बेटा तेरे वादे सच्चे है ये मेरे खानदान का की हो गया, रब ने कहा तेरा बेटा जरूर सी इन अमलों गैर सानी काम नहीं चंगे इस तो हजूर पढ़ दे ते पावे कोई आली खानदान है ते पावे वो माला का मालिक है ते पावे वो मरतबे का वड्डा शहनशाह बड़ा यन फजल जदे मैंने कर तेरे मुकाबले फिर किसी शहन की कमद नहीं, तो यह आखिरी बात है कि मैंने हिदायत फरमाई कि ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ते रहना वैन्ना कन्द मिन कुनूज़ुल जन्ना रवाहु तबरानी वबन हिब्बान फी सहीहे अल-हसन, यह हवाला देता कि इमाम तबरानी ने इस हदीस नूं लिखा इबन हिब्बान अपनी सही च लिया है ते लफ्ज़ जिहड़े कोट कीते इबन हिब्बान दी सही, अल्लाह ताला तौफीक दे यह सिर्फ अपनी और तुहाडी ईमान दी ताज़गी कदी रसूल अल्लाह दे खैर आ जांदा उहदे साथियां दा आ जांदा पता लगता कि दीन किन्नी मुशक्कत और किन्नी मेहनत तो बाद सर तक पहुँचता, इसकी कदर होनी चाहिए है पहुँचाने वाले वास्ते दुआए खैर होनी चाहिए कि अगर कमियाँ और कुताइयाँ अल्लाह माफ़ फरमा उन्होंने दर्जे बुलंद कर उनका एहसान है हजूर को बैठे सर तक पहुँचाता नहीं जो उससे सारा कोई रह जाता वाखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अब्दुल्लाह व रसूलिही खातमुन नबीयीन सैयदना मौलाना मुहम्मद व आलिही व सहाबीही अजमईन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على رسول الكريم اما بعد ایک کتاب ہے تو صحیح بخاری ہے اور یہ کتاب المناقب الانصار ہے یہ باب 33 اسلام ابی ذر نے لفاری ہے ایک وکھرا ہیڈنگ ہے کہ انہوں نے اسلام کتنا ابو ذر نے لےاندا کی ہوا اے او دا میں خلاصہ تمہارے سامنے بیان کرتا ہوں یہ 3861 نمبر حدیث ہے بخاری شریف دی اور ادھر ہی مسلم شریف باب علیحدہ انہاں دا چیپٹر بنیا